गाड़ी है टोयोटा एवलॉन। गाड़ी में मसला था, पुश स्टार्ट बटन वाली गाड़ी है, गाड़ी स्टार्ट नहीं थी हो रही। गाड़ी का ट्रांसपोर्टर की ECU ख़राब था तो डैशबोर्ड खोलना पड़ता है। ऑलमोस्ट जितनी भी टोयोटा की गाड़ी है सब की लोकेशन यहाँ पे आती है AC वेपोरेटर के पीछे, जिसके लिए डैशबोर्ड पूरा खोलना पड़ता है। ये देखें हमने इसको रिप्लेस किया और यहाँ पे बाहर साइड पे बांध दिया व्हील टाई के साथ। नेक्स्ट टाइम जो भी काम करे ईजिली इसको बाहर निकाल सके। तो अब इसकी जो वायरिंग का डायग्राम मैं आपको समझा देता हूँ। ये 5 पिन वाला कनेक्टर है, जिसमें वाइट कलर की जो वायर है वो हमारी इग्निशन की करंट, उसके साथ लाइट ग्रीन कलर की वायर है ये हमारी मल्टीप्लेक्स कम्युनिकेशन सिस्टम की वायर है, और जो उसके साथ ब्राउन और ब्लू वायर है ये दोनों वायर हमारी ECM में जा रही है। इमोबिलाइज़र का सिग्नल होता है। ये ECM का एक कनेक्टर है 10 नंबर और 11 नंबर पिन में जा रही है, और उसके साथ वाइट में ब्लैक स्टिप वाली वायर है ये हमारी है जी बॉडी ग्राउंड की वायर।